आज हम बताएंगे खांसी से रिलेटेड कई सवाल। खांसी क्या है और ये बार बार क्यों आती है, इसमें दिखने वाले जर्नल सिम्टम कौन कौन से हैं और इसमें यूज होने वाले मेडिसिन कैसे वर्क करती है। इन तमाम सवालों को लेकर आपके सामने हाजिर आया हूं, तो देखते रहिए और बने रहिए हमारे पूरे वीडियो के साथ। Subscribe to my channel. Press the bell icon on the YouTube app and never miss. श्वसन मार्ग में मौजूद कोई फॉरेन पार्टिकल या कोई अन्य हानिकारक पदार्थ जो सांस लेने में तकलीफ पैदा करती हो, उसको बाहर निकालने के लिए बॉडी के द्वारा किया गया प्रयास ही खांसी है। यानी एटमॉस्फेयर से पहुंचा हुआ श्वसन मार्ग में धुआं, धूल के कण और अन्य हार्मफुल मटेरियल को शरीर के द्वारा खांस खांस कर बाहर निकाल दिया जाता है। इस प्रकार खांसी दो तरह की होती है, सूखी खांसी और गीली खांसी। सूखी खांसी क्या है? सांस लेने में रुकावट पैदा करने वाला फॉरेन पार्टिकल को निकालने के लिए बार बार और जोर जोर से खांसने के बावजूद भी कुछ नहीं निकल पाता है। यानी स्पुटम ज्यादा गाढ़ा होने के कारण श्वसनियों में चिपका रहता है, जिससे रोगी खांस खांस कर बेहाल हो जाता है। और गीली खांसी क्या है? इसमें खांसने के साथ स्पुटम और सांस में अवरोध पैदा करने वाले मटेरियल्स के कुछ पार्ट बाहर निकलते रहते हैं। इसके उपचार के लिए सबसे बेहतरीन मेडिसिन है टोरेक्स सिरप। यह अच्छा एक्सपेक्टोरेंट है। यह श्वसन मार्ग में बलगम को पतला कर देता है और सिक्रीशन को बढ़ा देता है, जिससे बलगम और श्वसन मार्ग में उपस्थित अन्य हानिकारक पदार्थ खांसी के जरिए श्वसन मार्ग से बाहर निकल जाते हैं। इसका कंपोजिशन स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं। और दूसरा मेडिसिन है कोडोरेक्स सिरप। यह सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर कार्य करके खांसी को कम करती है। मतलब श्वसन मार्ग से बलगम या अन्य हानिकारक पदार्थ को बाहर नहीं निकालता है, बल्कि डायरेक्ट खांसी को दबा देती है, जिससे फौरन खांसी में आराम हो जाता है। इसका प्रयोग ज्यादातर एलर्जिक वाले रोगियों में किया जाता है। इसका कंपोजिशन है कोडीन और क्लोरफेनॉल।